Rats are very common nowadays, and everyone are facing these kind of issues. जैसे मेरा जो हुंडई का ऑरा है, इसमें लास्ट साल भी वो हुआ था। इधर से कहाँ से पूछता है मेरे को पता नहीं, इधर से आके ऐसा जगह में दुनिया का गार्बेज थिंग्स इधर पे रख के जाता है। लास्ट टाइम बाद में वो हुंडई का सर्विस सेंटर में जाके उधर जाके वो रैट निकला, अंदर ही बैठा था वो। ऐसे तो नैप्थोलिन देते हैं रिपेलेंट के लिए, जैसे पहले का था, लेकिन पता नहीं फिर भी कैसे इस बार घुस गया। ये लोग कुछ पाउडर वाउडर दे के रखे थे, तो सोचे थे और नहीं आएगा, थोड़ा बहुत था। लेकिन लास्ट डे चेक किए थे, इधर फिर से कुछ प्लास्टिक निकाला है, यहाँ पे कुछ निकाला हाथ से। इससे ज़्यादा ये वाला नट अभी नहीं खोला, गैरेज में कॉल किए थे, नज़दीक में टी वाला चाहिए। ऐसे नहीं होता है, टी वाला 13 या फिर 14 नंबर का चाहिए। ये सब खोल लिए। अगर किसी का ऑरा हो या फिर नियोस हो, सेम ही है। तो इसको खोलने के लिए क्या है, ऐसा रहेगा। तो इधर में ये वाला रहता है, ये वाला इधर रहता है, ये वाला इधर रहता है। पहले इसको आप ओपन कीजिए, और इधर में जो है ऑल टाइप्स ऑफ क्लिप टाइप सिस्टम रहता है। क्लिप टाइप ऐसा छोटा छोटा, इसको आप पुश करेंगे, ऐसा करके निकल जाएगा। इजी है। सिर्फ आपको खोलने के लिए दिक्कत होगा ये वाला नट, कंपनी कुछ प्रोवाइड नहीं करता है इसके लिए, मेरे को जितना लगता है अंदर जो भी है। तो ये वाला खोल के निकालने से हो जाएगा। देखिए उधर भी गिरा हुआ है, अंदर और भी है। देखते हैं, आते हैं तो क्या था, इस बार खुद ही कर लेंगे साथ में, एक्सपीरियंस भी हो जाएगा। तो थोड़ा बच के रहेगा। अगर होता है तो वो 4 क्लिप है, 4 क्लिप खोलिएगा, साइड को वो वाला खोलिएगा। ये वाला जो दो नट है, ये वाला खोलने से ये वाला ऐसा करके बाहर निकल आएगा। लूज़ हो गया है, ये वाला खोलने से हो जाएगा दोनों। उसके बाद आप अंदर आराम से साफ कर सकते हो। आया था मेरे को 14 नंबर टिक देके गया है। तो खोल दिए इसको, और इसको वहाँ पे रखा हूँ। बहुत गंदा था, निकाल रहा हूँ थोड़ा थोड़ा करके मैला। कहाँ से घुसता है पता ही नहीं चलता है सब। अरे उधर तो हाथ ही नहीं घुसेगा। अरे क्या क्या घुसा है। ऑनलाइन में देखा था रैट रिपेलेंट, एक बार ट्राई करना पड़ेगा। तो वायर्स के लिए, घर के लिए क्या काम करेगा। अरे यार, घुस जा घुस जा घुस जा। उससे सब जगह है। सफाई हो गया, वो सब साफ कर दिया, अंदर का सब साफ कर दिया। इधर नीचे है, कितना कुछ घुसाया था। अभी इसको सब फिटिंग करने का बारी, फिटिंग करता हूँ।